If you are struggling to gain weight, then this video is definitely gonna help you. This is a tasty and high in calories chilla recipe video. अगर आप अपना डेली का कैलोरीज इंटेक पूरा करने में स्ट्रगल कर रहे हैं और आपको एक टेस्टी और हाई इन कैलोरीज ब्रेकफास्ट चाहिए, तो ये रेसिपी आपके लिए परफेक्ट है। इस रेसिपी की बेस्ट बात, आप इसके बैटर में आप अपने टेस्ट और अपनी नीड्स के हिसाब से वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो और इनकी क्वांटिटी अपने कैलोरीज इंटेक के हिसाब से अप डाउन कर सकते हो। इट्स वेरी सिंपल। हमने एक बाउल में मसूर दाल को ओवरनाइट सोक करके रखना है और सुबह उसको ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लेंगे। साथ में राइस को भी ग्राइंड करके उसका पेस्ट बना लेंगे। इस बैटर में फिर हम ऐड करेंगे थोड़ी सी वेजीज और हमारा टेस्टी चीला है रेडी। दैट्स इट फॉर टुडे। जय सिया राम।